वेलकम बैक दोस्तों, स्वागत है आप सबको मेरे नमस्कार। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि मॉन्टेर एलसी टैबलेट के इस्तेमाल के बारे में और फायदे और साइड इफेक्ट के बारे में। तो चलिए बिना समय गवाए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। मैं हूं आपका फ्रेंड कल्पेश दियोरा और आप देख रहे अपना यूट्यूब चैनल DRX कल्पेश दियोरा। मॉन्टेर एलसी टैबलेट सिप्ला लिमिटेड कंपनी बनाती है। दवा का कंपोजिशन लिवोसेट्रिजिन 5 मिलीग्राम एंड मोन्टेलुकास 10 मिलीग्राम है। मॉन्टेर एलसी टैबलेट का यूज क्या है? मॉन्टेर एलसी टैबलेट के मुख्य इस्तेमाल एलर्जी के कारण सिके आना और नाक बहने की समस्या का इलाज और फीवर का इलाज के लिए भी किया जाता है। स्किन एलर्जी से जुड़ी समस्याओं के इलाज के लिए भी कभी कभी डॉक्टर लिखते हैं। मॉन्टेर एलसी टैबलेट लिवोसेट्रिजिन प्लस मोन्टेलुकास ये कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल एलर्जी के लक्षणों जैसे नाक बहना, बंद नाक, छींके आना, खुजली होना, सूजन या आंखों से पानी आना और सांस लेने में परेशानी या तकलीफ होने आदि के इलाज में किया जाता है। यह श्वासन मार्ग सूजन को कम करता है जिससे सांस लेना और आसान हो जाता है। मॉन्टेर एलसी टैबलेट किस प्रकार काम करती है? मॉन्टेर एलसी टैबलेट दो दवाओं का मिश्रण है, लिवोसेट्रिजिन और मोन्टेलुकास, जो एलर्जी के कारण नाक बहना और छींक आने से राहत देता है। लिवोसेट्रिजिन एक एंटी एलर्जिक है जो नाक बहने, आंखों से पानी और छींक आने के कारण बनने वाले केमिकल मैसेंजर हिस्टामिन को रोकता है। मोन्टेलुकास एक ल्यूकोट्रिजन एंटोगेनिस्ट है। यह दवा अन्य केमिकल मैसेंजर के एक्शन को ब्लॉक करने का काम करती है। यह वायुमार्ग और नाक में इन्फेक्शन यानी सूजन को कम करता है और लक्षणों में सुधार करता है। मॉन्टेर एलसी टैबलेट जैसी दूसरी दवा कौन सी मेडिकल स्टोर पर मिलती है? मोन्टास एल टैबलेट ये इंटास फार्मास्यूटिकल कंपनी की आती है। दूसरा है एल हिस्ट मोड टैबलेट, ये एल्केम लेबोरेटरी की आती है। तीसरा है मोन्टिकोप टैबलेट, ये मैनकाइंड फार्मा की आती है। चौथा है लिवोसेट एम टैबलेट, ये हिट्रो ड्रग कंपनी की आती है। ये सब प्रोडक्ट आपको मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगी और ये सबका रिजल्ट भी अच्छा है। मॉन्टेर एलसी टैबलेट का डोज क्या है? मॉन्टेर एलसी टैबलेट डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधि के अनुसार भोजन के साथ या बिना भोजन लिया जाता है। डोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रति आपको रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगी। आमतौर पर दिन में एक बार टैबलेट ले सकते हैं। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधि तक इस दवा का सेवन जारी रखें। मॉन्टेर एलसी टैबलेट की साइड इफेक्ट क्या है? सबसे सामान्य साइड इफेक्ट मिसली आना, डायरिया, दस्त हो जाना, उल्टी, मुंह सूखना, सिर दर्द, त्वचा पर रैशेस हो जाना, फ्लू जैसे लक्षण और थकान महसूस हो सकती है। अगर आप उनमें से कहीं भी साइड इफेक्ट हो लेकर चिंतित है तो अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा से आपको चक्कर या नींद आ सकती है, इसलिए जब तक आप यह न जान ले कि यह दवा आपके कैसे प्रभावित करती है तब तक ड्राइव या ऐसे कोई काम न करें जिससे मानसिक फोकस की आवश्यकता होती है। यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें क्योंकि इससे आपको अधिक नींद आ सकती है। सेल्फ मेडिटेशन का समर्थन न करें या किसी दूसरे व्यक्ति को अपनी दवा का सुझाव न दें। अगर आप किडनी से पीड़ित है तो इस दवा का सेवन शुरू करने से पहले डॉक्टर को सूचित करना महत्वपूर्ण है। अब आप समझ गए होंगे कि मॉन्टेर एलसी टैबलेट क्या है और मॉन्टेर एलसी टैबलेट के इस्तेमाल के बारे में और फायदे और साइड इफेक्ट के बारे में। तो जल्दी ही नई वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए आप खुश रहें और मस्त रहें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।